तो ये देखिए मेरे पास एक टेबल फैन है। तो ये जो पंखा है ये घूम रहा है, पर इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ हो रही है। तो इसीलिए ये जो पंखे का बेल्ट है ये सबसे पहले हम टेस्टर की मदद से या फिर छोटा सा कोई स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेंगे। इसका जो नेट है इसे अलग कर लेंगे। देखते हैं, इसका ब्लेड को खोलेंगे तो ब्लेड के पीछे वाले हिस्से में एक स्क्रू दिया जाता है, उसे हम खोल लेंगे। ये देखिए, तो अभी हम इसे घुमा के देखेंगे। अभी भी ये जाम है, तो इसका पूरा बॉडी को हमें खोलना पड़ेगा, ऊपर का जो हिस्सा है इसे। तो इसे खोलने के लिए ये जो 4 नट है इसे हमें खोलना पड़ेगा। तो इस तरह से किसी भी प्लस के मदद से या फिर रेंच की सहायता से आप इस तरह से आप खोल लीजिए। इसके अंदर आवाज़ हो रही है इसी कारण कि इसका जो रोटर है वो कहीं पे घिस रहा है और इस कारण ये आवाज़ हो रही है। और 2 नंबर जो चीज़ है वो इस पंखे का कॉइल गर्म हो रही है। और इसमें प्रॉब्लम ये दिखाई देगा बाद में कि कुछ दिन के बाद ये जो कॉइल है ये जल जाएगा या फिर ये घूमना बंद हो जाएगा। तो इस तरह का दिक्कत आने से पहले ही आप इसे चेक कर लीजिए। ये बहुत बड़ी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, इसे आप खोल लीजिए और अच्छी तरह से सेटिंग करिए तो आपका ये जो फ़ैन है ये सही हो जाएगा। आप किस तरह से इसका सेटिंग करेंगे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, मैं इसका दोनों साइड का ढक्कन खोल लिया हूँ। और खोलने के बाद ये देखिए, ये है इसका रोटर। ये देखिए, ये वाला है इसका रोटर। तो ये कॉइल के अंदर इस तरह से लगाया जाता है और ये घूमता है, तभी जाके हमारा ब्लेड घूमता है और हमें हवा मिलता है। ये देखिए, तो ये ठीक से बैठा नहीं है, तो इसे हम ठीक से बिठाएंगे। किस तरह से मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये मेरे हाथ में जो है इसे पेपर वॉशर कहा जाता है। तो ये हम लगा रहे हैं क्योंकि ये जो रोटर है ये आगे पीछे ना जाए, इसीलिए इसमें पेपर वॉशर लगाया जाता है। तो इस तरह से वॉशर लगाने के बाद इसका जो ढक्कन है इसे हम एक बार लगा कर देखेंगे कि उसके बाद कोई भी दिक्कत हो रही है या नहीं। ये देखिए, ये घुसाने में तकलीफ़ हो रही है, इसका मतलब है इसमें अच्छे से सेटिंग नहीं हुआ है। ये देखिए, मैं घुमा रहा हूँ फिर भी मुझे थोड़ी सी दिक्कत लग रही है। ये देखिए, तो मैं फिर से एक बार सेटिंग कर लेता हूँ। इसे और एक बार खोलेंगे। ये देखिए, तो इसका पीछे वाले हिस्से में वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो उसे आप अच्छी तरह से सेटिंग करिए। इस तरह से आप घुमा के देख लीजिए आवाज़ हो रही है या नहीं। आप जब उसे घुमा रहे हैं तो स्मूथली वो घूम रहा है कि नहीं। आप चाहे तो प्लस का यूज़ कर सकते हैं थोड़ा इधर उधर करने के लिए।
ज़्यादा कुछ नहीं आपको चाहिए। इसके लिए बहुत ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी सी सावधानी। और इस वीडियो को आप देखिए तो आपको खुद समझ आ जाएगा। ये देखिए, अब हम इसे चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम इसका चारों नट लगाएंगे। तो चारों नट लगाने के बाद थोड़ा इसे टाइट करेंगे और टाइट करने के बाद इसे हम एक बार रोटर को घुमा के चेक कर लेंगे। और चेक करने के बाद इसे प्लग करेंगे। प्लग करने के बाद स्विच करो। अभी चल रहा है। तो मैं आपको ब्लेड लगा के दिखाता हूँ। तो रोटर घूमेगा तो आपको दिखाई नहीं देगा, पर ब्लेड घूमेगा तो आपको दिखाई देगा। इसीलिए मैं आपको ब्लेड लगा के दिखा रहा हूँ किस तरह से घूम रहा है। तो जिस तरह से आपने ब्लेड को खोले थे उसी तरह से आप लगा लीजिए। इसका पीछे वाला जो नट है उसे अच्छी तरह से कस लीजिए। तो बहुत सारे रोटर में क्या होता है, उसमें एक छेद होता है जिसके अंदर इस नट को फंसाया जाता है। और बहुत सारे रोटर में इसमें छिलाई होता है, तो उसमें छिलाई के ऊपर अच्छी तरह से कस दीजिएगा तो हो जाएगा। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं अभी हमारा ब्लेड घूम रहा है, मतलब हमारा फैन सही हो गया है और इसमें आवाज़ भी नहीं है, किसी तरह का दिक्कत नहीं है। तो इसे अच्छी तरह से आप कस लीजिए ताकि बाद में आपको किसी तरह का भी दिक्कत ना हो। अभी आप देख पा रहे हैं मैं हाथों से कितनी स्मूथ तरह से इसे घुमा रहा हूँ। ये बहुत फ्री हो गया है। तो अभी हम इसमें थोड़ा ऑयल लगाएंगे। हमारे पास मोबिल है तो हम मोबिल इसे दे रहे हैं। आप चाहे तो मिट्टी का ऑयल या फिर नारकोल ऑयल भी आप दे सकते हैं। ये अभी फ्री हो गया है तो इसका हम अभी फिटिंग करेंगे। जिस तरह से हमने खोले थे उसी तरह से फिटिंग करेंगे। तो अभी इस नट को थोड़ा टाइट कर देते हैं ताकि ये ऊपर नीचे ना हो जाए। अच्छी तरह से इसे टाइट करेंगे। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल के साथ बने रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि मेरा हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। तो इस तरह से आप नट बोल्ट को अच्छी तरह से कस लीजिए। अभी हम इसका बेल्ट जो है इसे लगाएंगे। अब इसका ऊपर का जो नेट है इसे लगाएंगे। तो इसे लगाना का जो प्रोसेस है ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये थोड़ा किसी भी स्क्रू ड्राइवर के मदद से या फिर टेस्टर के मदद से अच्छी तरह से इसे इस तरह से ऊपर की तरफ मोड़ लीजिए। तो ये ऑटोमेटिकली सेटिंग हो जाएगा।
ये देखिए, अभी इसका जो ऊपर एक नट बोल्ट है मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसके ऊपर एक नट बोल्ट है, इसे कसना पड़ेगा। कस दिया है हमने अच्छी तरह से। तो इस तरह से हमारा फैन कंप्लीटली बन गया है। ये देखिए कितनी बढ़िया हवा है। ब्लेड का स्पीड देखकर ही आप पता लगा सकते हैं शायद। ये देखिए बहुत ही बढ़िया हवा है, मज़ा आ गया। अच्छी तरह से आप साफ कर लीजिए इसे जितना हो सके। तो चलिए अगला वीडियो में मिलते हैं।